एक बकरी थी। नाम था गुड्डी। गांव में सब उसे प्यार से बुलाते थे। एक दिन एक लड़के का डिलीवरी वाला स्कूटर खराब हो गया। गुड्डी ने उसके बैग उठाए और शुरू कर दी बकरी एक्सप्रेस। गुड्डी हर घर तक सामान पहुंचाती। लोग उसके साथ सेल्फी लेते और ऊपर से टिप भी देते। सिर्फ एक हफ्ते में उसने 2000 रुपए कमा लिए। लोग कहते हैं, गुड्डी सिर्फ घास नहीं, कैश भी खाती है।